सो हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल राजा गेमिंग। सो गाइस, आज हम खेलने वाले हैं गाइस एक्सट्रीम कार ड्राइविंग। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो गाइस, मैं आपको पहले अपनी कार कलेक्शन दिखाना चाहता हूँ। देखो, मेरे पास जीप रैंगलर है, देखो ये भी है, टेस्ला भी है मेरे पास, ये देखो ये भी है। सबसे मेरी फेवरेट है गाइस इसमें से, देखो ये फरारी, ला फरारी है, ये भाई पोर्श, ये भाई फोर्ड का पिकअप ट्रक। ये मेरे पास नहीं है, तो फिलहाल मैं इसके लिए करूँगा स्टार्ट। तो इस चैनल पर नया तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना, ताकि और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कर देना, ताकि ऐसी वीडियो आपको हर दिन मिलती रहे। भाई इसको ड्रिफ्टिंग, ओ भाई क्या ड्रिफ्टिंग भाई। रुको, मैं इसको ड्रिफ्ट मार के दिखाता हूँ। रुको, मैं आपको ड्रिफ्ट मार के दिखाता हूँ। अरे भाई तो जल्दी हो गया। एयरपोर्ट पे चलो भाई, एयरपोर्ट पे मस्त मिलता है भाई। ओवर मत करोगे ओ भाई ओ पे उड़ गया। ओ भाई साहब, यहाँ पे अटक गया भाई। ओके चलो, अब आप रोलिंग करेंगे कि सिक्का। अबे अब देखो भाई मेरा ड्रिफ्ट। ओ भाई साहब, ये तो नहीं, मैं आपको दूसरा दिखाता हूँ। अब मैं दिखाता हूँ, ठीक है। ये देखो, अभी और दिखाता हूँ, देखो। तो चलो भाई, मैं आपको अपनी दूसरी कार दिखाता हूँ ऑफ रोडिंग करने के लिए। तो गाइस, अगर आप एक्सट्रीम कार ड्राइविंग खेलते हैं तो गाइस आपको ऑफ रोडिंग करनी है। एक तो गाइस ये जीप ले सकते हैं, जीप रैंगलर ले सकते हैं, या फिर ये बड़ी जीप मॉन्स्टर ट्रक जीप ले सकते हैं गाइस। ये भी अच्छी है। पहले मैं आपको ये करके दिखा देता हूँ। इसकी ऑफ रोडिंग मस्त है भाई क्या चलो गाइस, ऑफ रोडिंग पे चलते हैं। ऑफ रोडिंग पे जाने के लिए हमको ये रास्ते में पड़ेगा। फिर से पापा मांगेंगे यार। ओ भाई देख सकते हैं, पानी में लिखूंगा जिसकी। ओ भाई अरे रुक बेटे, रुको जरा, सब्र करो, धक्का मुक्की नहीं करने का। अब देखो भाई, इसको कहाँ पे ले जाता हूँ। चले जा बेटे, जा। इसमें पावर बहुत है, भले इसका नाम नहीं पता, पर इसमें दम बहुत है। ओ भाई साहब, तो गाइस चैनल पर नए हो तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को क्लिक कर देना, ताकि ऐसे ही वीडियोस आपको हर दिन देखने को मिलती रहे। और गाइस वीडियो पे 11 सेकंड में 10 लाइक भी कर दीजिए गाइस। अभी मैं गाइस जा रहा हूँ गाड़ी चेंज करने के लिए। यहाँ पे भी एक शोरूम है, उसका चेंजिंग करने के लिए अभी यार गाड़ी में चलो मैं आराम से खरीदेंगे गाइस।
मिल गया अपना गाड़ी घुसाओ। यहाँ पे इसकी स्किन देख सकते हो, मैंने ये ले है मेरे पास। चलो दूसरे, चलो जीप रैंगलर, यहाँ देख सकते हो गाइस। यहाँ पे इसके बहुत सारे हैं, मैंने इसको थोड़ा मॉडिफाई कराया है। तो चलो स्टार्ट। तो यहाँ से निकलेगा। चलो और इसकी ऑफ रोडिंग देख रहे हो, इसको ऑफ रोडिंग बोलोगे तो अबे यार, ये पानी में बहुत अच्छी चीज होती है। अब इसको पकड़ेंगे, अब भी मजा आएगा ना मुझे। यार देखो मैं कहाँ से रास्ते से निकल गया। चल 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 भाई चल। और देखो भाई इसके मस्त वाली भाई, देखो भाई पूरी 4x4 भाई गाड़ी। अबे रुक जा, अबे गया गया, अबे गया सामने क्या बोला। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी भाई। तो गाइस मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।